ये आवाज आपकी जान ले सकती है। दरअसल रेगिस्तान में लंबे वक्त तक अकेले भटकने के बाद अगर ये आवाज आपको सुनाई दे तो ये सोचकर इसके करीब मत जाना कि कोई बच्चा झुनझुना बजा रहा होगा, वरना आपकी जिंदगी का झुनझुना बच जाएगा, क्योंकि ये आवाज राइटलेस नेक निकालते हैं जब उन्हें खतरा महसूस होता है। तो ऐसे में बचने के लिए बिना हलचल के इस सांप को ढूंढें और फिर धीरे धीरे अपने कदम पीछे हटा लें। लेकिन फिर भी अगर सांप काट ले तो दिमाग में उसकी तस्वीर खींच लेना, क्योंकि हर राइटलेस नेक की स्पीशीज के लिए अलग अलग एंटीवेनम लगता है और गलत एंटीवेनम आपकी जान भी ले सकता है।